आज मैं अपने ट्रैक्टर को लेकर चलने लग जाता हूँ मार्केट की तरफ। मैंने अपने ट्रैक्टर में उड़ने वाला गियर भी डाल दिया और मैं अपने ट्रैक्टर को टॉप स्पीड में लेकर चलने लग जाता हूँ। और फिर मैं पहुंच जाता हूँ मार्केट, जहाँ से मुझे घड़ी लेनी थी। तो मैं उस दुकान पर आ जाता हूँ जहाँ पर टॉप घड़ी मिलती है। ये अंकल जी हमें घड़ी भी दिखाने लग जाते हैं और मुझे ये घड़ी पसंद आई थी और इस घड़ी को मैं पैक करवा के लेकर चल देता हूँ जहाँ हमें ट्रैक्टर में सामान भरना था। और सामान भरकर बुग्धी में मुझे भूख लग जाती है और फिर मैं कुछ खाना खा लेता हूँ और खाने पीने के बाद मैं वापस चलने लग जाता हूँ अपने घर की तरफ। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग।